जय हिंद। हम लोग इस वीडियो में देखेंगे बिहार विधान परिषद सचिवालय यानी जो है ये पद का यानी एएसओ ठीक है, असिस्टेंट सेक्शन जो है ऑफिसर एएसओ ने सहायक प्रशाखा पदाधिकारी का जो है फाइनली रिजल्ट जो है जारी कर दी गई है, जो कि कल का ही रिजल्ट जारी किया गया, टेलीग्राम में अपडेट कर दिए हैं, यानी पीडीएफ जो है टेलीग्राम में डाल दिए हैं। ठीक है, लेकिन हम लोग जो है इस वीडियो में बात करेंगे कि कितना जो है कटअप गया है ना, और इसका क्या प्रोसेस है आगे, जिसका रिजल्ट हो गया है ना, उन सभी को जो है कांग्रेचुलेसन जिनका रिजल्ट हो चुका है। और साथ ही जो है मैं इस वीडियो में बात करूंगा कि जो है आपका टाइपिंग है इसके बाद, और इसके बाद मेंस भी है, क्या प्रोसेस कैसे होगा, कितना स्पीड हिंदी इंग्लिश दोनों देना जरूरी है, उसके साथ साथ आपका कंप्यूटर सीपीटी है ना, सारी इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे। और साथ ही जो है कैसे टाइपिंग का तैयारी करें हम लोग इस वीडियो में भी उसको बात करेंगे। ठीक है, तो चलिए इस वीडियो को आप लोग शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा। यदि चैनल पे पहली बार हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और टेलीग्राम से भी जुड़ जाइए, कोई भी अपडेट आता है तो सबसे पहले वहाँ पे दिया जाता है। आप लोग के टाइपिंग के साथ रहेंगे, आपका जो है टाइपिंग बेहतर कराने की मेरा कोशिश रहेगा। ठीक है, बस आपकी जो है मेहनत है। तो चलिए सबसे पहले देख लीजिए कि टाइपिंग कैसे करना है। ठीक है, तो रिजल्ट तो यहाँ पे आप लोग देख ही रहे हैं, सारा कुछ प्रोसेस है, पहले इसमें देख लीजिए, है ना। जो है एग्ज़ाम लिया गया था 20 अक्टूबर को, है ना। 20 अक्टूबर को एग्ज़ाम होने के बाद जो है आपका ये जो है टेस्ट है, रिटन टेस्ट जांच हुआ था, यानी जिसको प्रारंभिक परीक्षा कहा जाए। ठीक है, अब जो है आपका हिंदी और इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट होना है, और साथ ही एमएस ऑफिस यानी कंप्यूटर टेस्ट सीपीटी होना है। ये दोनों से है, सारे प्रोसेस एक ही दिन होगा, सिर्फ मेंस छोड़कर, यानी आपका टाइपिंग हिंदी इंग्लिश और प्लस जो है कंप्यूटर सीपीटी एक ही दिन होगा दोनों। ठीक है, अब यहाँ पे दिया गया है इसका रिजल्ट, देख लीजिए आप लोग, है ना। 3,905 कैंडिडेट जो है क्वालिफाई हैं, सफल हुए हैं। ये जो है सफलता का जो है सिर्फ कोई मेरिट नहीं गया है, मिनिमम जो पास है ना, वो क्राइटेरिया कैटेगरी वाइज है, उसी के आधार पर रिजल्ट दिया जाता है। ठीक है, एएसओ का इसमें दिया गया है, इस विधान परिषद की बात कर रहे हैं हम। ठीक है, तो इसके आधार पर ये दिया गया 3,905। ठीक है, इसका कोई कट ऑफ नहीं गया है, ये चीज़ आप निफिक्र रहिए, निश्चिंत रहिए। जो नोटिफिकेशन में दिया हुआ था मिनिमम जो पास होने का क्राइटेरिया, ठीक है, तो उसी जो है लिया गया है, यानी मिनिमम जो क्वालिफाई का है ना, तो उसी पे लिया गया है। ठीक है, तो यहाँ पे कोई घबराने की बात नहीं है। तो जिनका यहाँ पे है रोल नंबर, आप जो है सर्च करके ना देखें, एक एक करके आपको सीरियल मिलाना होगा, सर्च नहीं ले रहा है। और जो है टाइपिंग आप कैसे स्पीड बढ़ाएंगे, क्योंकि टाइपिंग का स्पीड जो है 30 है, 30 यानी 30 हिंदी है, 30 इंग्लिश है, दोनों है। आपको दोनों टाइपिंग देना जरूरी है, और इसमें जो है आपका एक्यूरेसी बहुत जरूरी है, यानी 1.5% आपका एक्यूरेसी जो है माप है। ठीक है, यानी आपको 98.5 प्लस करना है, ये एक्यूरेसी आपका होना चाहिए, तभी क्वालिफाई हो सकते हैं। 300 का वर्ड रहेगा। ठीक है, और जो है आपको 30 शब्द प्रति मिनट के स्पीड से हिंदी इंग्लिश दोनों देना है। कैसे टाइपिंग टेस्ट देंगे, कैसे सीखें हम, स्पीड कैसे बढ़ाएं, चलिए दिखाते हैं। चलिए देखिए, आप जो है गूगल पे लैपटॉप या सिस्टम है ना, या कंप्यूटर या टैबलेट यानी टैब, या मोबाइल में कहीं भी आप यूज करना चाहते हैं तो इस सॉफ्टवेयर को यूज कर सकते हैं। यह ऑनलाइन एक सॉफ्टवेयर है जो कि गूगल के माध्यम से चलेगा, क्रोम ब्राउजर के माध्यम से। आप जो है पहले बैच लेने से पहले जो है आप टेलीग्राम से भी जुड़ जाइए। इसका जो शांति स्टेनो टाइपिंग सॉफ्टवेयर है, ये ऑनलाइन सॉफ्टवेयर है, कोई इसका डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है। आप क्या करिए, इसका फुल वीडियो आपको मिल जाएगा, आप टेलीग्राम से जुड़ जाइए। टेलीग्राम जिसे पीडीएफ चाहिए रिजल्ट का, वो पीडीएफ से जुड़ जाएं। जिसका जो है टाइपिंग से ज़रूरत है, टाइपिंग वाले दोनों आपको डिस्क्रिप्शन में और कमेंट में मिल जाएगा लिंक। साथ ही जो है आप गूगल पे सर्च कर सकते हैं शांति स्टेनो टाइपिंग सॉफ्टवेयर, आपका आ जाएगा। वहाँ पे जैसे ही क्लिक करिएगा तो इस तरह का इंटरफेस आपको दिखेगा। आप इसमें आ जाइएगा विधान परिषद डीईओ या एएसओ टाइपिंग टेस्ट, यहाँ लिखा हुआ है। ठीक है, तो आप इस पे आकर, और जो है फिलहाल जो है देखिए 10 दिन का नहीं है, ये जो है 30 दिन का हो चुका है। आप 30 दिन का बैच ले सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे देखिएगा, अपना खोज लीजिएगा कौन सा है। ठीक है, तो ये 30 दिन का फिलहाल जो है बैच दिया गया है, यानी कोर्सेस है। आप टाइपिंग बेहतर कर सकते हैं, टाइपिंग हिंदी इंग्लिश दोनों इसमें मिल जाएगा आपको, यहाँ लिखा हुआ है। ठीक है, 30 शब्द प्रति मिनट, एक्यूरेसी, एरर कहाँ गलत कर रहे हैं, सब कुछ आपको इसमें दिखाया जाएगा। ठीक है, आप बहुत बेहतर आपका टाइपिंग हो जाएगा। एग्ज़ाम जो है इंटरफेस एग्ज़ाम के तरह आपको फील होगा। ठीक है, घर बैठे आप दे सकते हैं। ठीक, तो इसका डेमो देखने
देखना है तो डेमो जो है यहाँ पे अवेलेबल लिंक हो गया है, ठीक है। यहाँ पे आप यहाँ पे देख सकते हैं। यदि या नहीं मिल रहा है तो आप क्या करिए कि आप इस पर क्लिक करिए। जैसे ही क्लिक करिएगा तो टेस्ट लॉगिन का एक नीचे ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। उस पर क्लिक करके भी आप टेस्ट दे सकते हैं, ठीक है। किन्हीं का मोबाइल में डेस्कटॉप कर लीजिए। यदि दिक्कत हो रहा है तो फ़ोन जो है गूगल में सर्च करके उस वेबसाइट को ओपन करके आप मोबाइल को डेस्कटॉप में कर लीजिए। जैसे ही क्रोम ब्राउजर में ओपन किए होंगे तो यहाँ 3 डॉट देता है, उस पर क्लिक करिएगा, नीचे दिया होगा डेस्कटॉप, उस पर ऑन करके आप पूरा फुल स्क्रीन देख सकते हैं। यदि आप डेस्कटॉप में नहीं किए हैं तो ये ऑप्शन जो है यहाँ आपको शो करता होगा। इस पर जैसे ही क्लिक करिएगा तो आपको टेस्ट लॉगिन पे क्लिक करिए, और जैसे ही टेस्ट लॉगिन पे क्लिक करिएगा तो आपको वहाँ पे लॉगिन का ऑप्शन आ जाएगा, लॉगिन का, है ना। लेकिन डेस्कटॉप में वो नहीं दिखेगा। ये मतलब मोबाइल में वो जो है बिना डेस्कटॉप पे रखिएगा तभी वो लॉगिन का ऑप्शन दिखेगा। कोई दिक्कत है तो मैसेज व्हाट्सएप के माध्यम से या टेलीग्राम से कर लीजिएगा, ठीक है। तो लॉगिन का आईडी पासवर्ड जो है आपको डे में यूजर है, और पासवर्ड 1 से लेकर 6 तक है, 1 2 3 4 5 6 आपको मिल जाएगा। लॉगिन पेज के नीचे आप देखिएगा तो वहाँ पे दिया गया है, आप उसे डेमो चेक कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद जो है आपको लगे परफेक्ट तो आप जो है कोर्स को लेकर और टाइपिंग को बेहतर बनाइए। ये इन्फॉर्मेशन था, ठीक है। और रिजल्ट आ चुका है, आप टाइपिंग की तैयारी जरूरी है क्योंकि एग्जाम डेट जो है आने की संभावना है, तो इसलिए जो है आप बैच को ले लीजिए और बहुत बेहतर जो है आपका टाइपिंग हो जाएगा। तो चलिए मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, और टेलीग्राम से जुड़ जाइए, ठीक है। टेलीग्राम भी सर्च कर सकते हैं ऑनलाइन या शांति स्टूडेंट टाइपिंग तो भी मिल जाएगा, या ऑनलाइन टेस्ट टाइपिंग तो भी मिल जाएगा। टेलीग्राम या डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो सर्च करके जैसे भी आप जुड़ जाइए, या वेबसाइट पे जाइएगा वहाँ पे टेलीग्राम का ऑप्शन है, वहाँ से भी जुड़ सकते हैं। कोई भी दिक्कत है तो व्हाट्सएप केवल कर सकते हैं मैसेज, ठीक है। और जो है टेलीग्राम में भी मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में। तो रिजल्ट जो है आ चुका है, डीओ का भी बहुत जल्द रिजल्ट आएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।